मैं कर्नाटक का कुंदापुर से बिलॉन्ग करता हूँ। प्रशांत जी, मेरा पास एक मेरा फ्रेंड जिन्होंने बेकरी चला रहा था, एक दिन मेरे पास आया उन्होंने। उसका कफ की वजह से उसका बेकरी का जो बिजनेस है वो धीरे-धीरे कम होने लगा, क्योंकि वो फूड आइटम बेच रहा था। और उसकी कफ की वजह से उसका फूड आइटम बेचने में तकलीफ हो रहा था, क्योंकि बातें नहीं कर सकते थे। उसका गर्दन में खिंच-खिंच हो रहा था। तो मैंने उसको मेरा एक मोदिकेयर था, एक वंडरफुल प्रोडक्ट च्यवनप्राश मैंने उसको सजेस्ट किया। उसका प्रोडक्ट की वजह से उसका बहुत अच्छा रिजल्ट आया एंड वो आज वेरी हैप्पी है। एंड थैंक यू सो मच समीर जी एंड थैंक यू सो मच मोदिकेयर